हाय गाइस, तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज हम ट्राई करने वाले हैं गन ट्राई करने के लिए हमने फटाफट से इसको किया छोटे वाली गन की अनबॉक्सिंग करने के बाद हम लग गए टारगेट सेट करने के बाद हमने चलाया छोटी वाली गन चलाने के बाद हमारे चाचा चला रहे थे बड़ी वाली गन। तो हमने सोचा इसको क्यों ना कर लिया जाए ट्राई। तो हमने भी चलाया बड़ी वाली गन। इसकी साउंड काफ़ी बहुत भारी थी, मतलब समझ लो। और इसकी गोली भी काफ़ी छोटी थी क्योंकि ये एयर गन है, इसलिए इसकी गोली काफ़ी छोटी है। और ये चलाने के बाद कुछ ऐसी बन जाती है। फिर ये चलाने के बाद हम आ जाते हैं ग्राउंड पे आने के बाद देखते हैं आज कोई खेल ही नहीं रहा था, तो हम आ गए रोड पे आने के बाद आजकल लोग यहीं कर देते हैं ख़त्म। बाय बाय, सी यू टू द नेक्स्ट ब्लॉग, बाय।